ये भी इनके गिनीज बुक में इनका इसका भी नाम है। उसके अलावा 3 नेचुरल झील है सर। फर्स्ट पदम लेक है, सेकंड राज लेक, थर्ड यहाँ से दिखाई The stock as well here in Ranthambore, the painted stock, open bill stock and the woolly neck stock also. That's too far away. उड़ सकता है हाँ